उर्दू सही नहीं आती, मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि आपकी उर्दू बिलावल जरदारी से बेहतर है। कम अज कम आपने ये कहा कि मैं अनिल मुसरत हूं, मैं आगे नहीं बात करता। अच्छा जी, मैं आज इसलिए खुश हूं क्योंकि ये एक ख्वाब थी नमल यूनिवर्सिटी की। ये इलाका ऐसा था, खूबसूरत इलाका, लेकिन यहां कोई आता नहीं था। यहां एक जमाने में मफरूर रहते थे। तो जब हमने मियाँ वाली में मैंने सोचा कि एक यूनिवर्सिटी, एक टेक्निकल कॉलेज बनना चाहिए, इसलिए कि बेरोजगारी बड़ी थी, नौजवान मंशियात की तरफ चले गए थे, जुर्म की तरफ जा रहे थे। तो मैंने सोचा एक टेक्निकल कॉलेज बने ताकि लोगों को हुनर सीखे, रोजगार मिले।